शेरों में शेर, अमित बराना शेर, बाकी सब कूड़े में ढेर। तो कैसे हो आप लोग, फिर से वेलकम है आपके एक वीडियो में, जहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं अमित बराना की ऑल फनी साउंड इफेक्ट के बारे में। तो गाइस, अमित बराना जो भी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज करते हो, तो इस वीडियो में आपको मैं ऐसी ऐसी साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसकी मदद से अपनी भी वीडियो को अमित बराना की वीडियो की तरफ बना सकते हो। अगर आप भी अमित बराना के फैन हो तो उनकी वीडियो में हर एक म्यूजिक जो यूज होती है, साउंड इफेक्ट, उनके भी आप फैन होंगे, क्योंकि यार उसी साउंड इफेक्ट के बदौलत ही उनकी वीडियो इतनी किलर बन पाती है। तो गाइस, अमित बराना इंडिया के नंबर 2 यूट्यूबर बन चुके हैं और गाइस उनकी पॉपुलैरिटी इतनी है कि यार बस 10 दिन के अंदर उनको 1 मिलियन फॉलोअर्स मिल रही है। तो यार बहुत बड़ी बात है, अमित बराना को लोग इतना पसंद कर रहे हैं, तो उनकी साउंड इफेक्ट को भी आप पसंद करते होगे, इसलिए मैं ये वीडियो को बना रहा हूं। तो यहाँ पे मैं आपको ऐसी 50 साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जो अमित बराना की पूरी वीडियो में यूज होती है। तो गाइस, आप उस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे मैं एक बात बताना चाहता हूँ, इसे यूज करने से आपके पास कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला है, क्योंकि ये विदाउट कॉपीराइट स्ट्राइक के आपको मिल रही है। तो गाइस, अगर यहाँ से आपने डाउनलोड किया तो आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगी। अगर आपने कहीं और से डाउनलोड किया तो 4-5 आप यूज करोगे तो वहां पे कॉपीराइट स्ट्राइक आने की पूरी संभावना रहती है। तो गाइस, यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी, तो वहां से आप इस सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो और आप अपनी भी वीडियो को अमित बराना की वीडियो की तरफ बना सको। ऐसे तो पूरी बना नहीं सकते, क्योंकि यार उनकी जैसे वीडियो कोई नहीं बना सकता इंडिया में, क्योंकि यार उनकी डायलॉग, यार क्या डायलॉग होते हैं यार, मतलब उनसे रिलेटिव आप अपने वीडियो को बना सकते हो। अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो यार आपके लिए साउंड इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यार नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलते हैं साउंड इफेक्ट को सुन लेते हैं, कैसी कैसी साउंड इफेक्ट है और कितनी किलर साउंड इफेक्ट है। तो आपको यहाँ पे पूरे 50 साउंड इफेक्ट मिल रहे हैं। तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलते हैं और सुनते हैं साउंड इफेक्ट। Teu bumbum balança, então joga essa potranca que toma, toma, bumbum toma, bumbum toma, vai, vai, toma, toma, bumbum toma, bumbum. Bora pra ela, Zé! Teu bumbum balança, então joga essa potranca que toma, toma, bumbum toma, bumbum toma, toma e toma. Tem que jogar essa parada aí.
उम्र सारी। गपदा सा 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 गपदा पदा पदा। It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. तो गाइस ये थी पूरी साउंड इफेक्ट। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको ये साउंड इफेक्ट अच्छा लग रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अब तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो, और आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे ही वीडियो ऑलवेज देखने को मिलती रहती है। तो फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय दोस्तों।